Try the train. ट्रेन राइड के लिए सुहाना दिन है। लगता है ताज़ी हवा के मजे लेने वाला ट्रॉय अकेला नहीं है। जरा रुको, वो आगे वाली ट्रेन तो उल्टी दिशा में जा रही है और वो तो ट्रॉय की तरफ आ रही है। ट्रॉय देख के, जल्दी रेल ट्रैक के लेफ्ट साइड चले जाओ। बाल बाल बचे। तुम्हें जाके उससे बात करनी चाहिए। ऐसे उल्टा चलना खतरनाक हो सकता है। वो रही हमारी रोक ट्रेन। क्या बात है, ये है सार्जेंट स्ट्रीमलाइनर, ट्रेन टाउन के सबसे वेल बिहेव्ड ट्रेन। क्या बात है सार्जेंट स्ट्रीमलाइनर, आप तो ऐसे ड्राइव नहीं करते। आप उल्टा ही चला पा रहे हैं। ट्रॉय से ठीक करने का कुछ सामान ले आएगा। आपके पीछे ट्रैक पर एक और स्प्लिट है, आप वहाँ रुकिए, सुरक्षित रहेगा। सार्जेंट स्ट्रीमलाइनर आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं। कुछ सीरियस खराबी हो गई है और सिर्फ वो उल्टा ही चल पा रहे हैं। क्या तुम ट्रॉय को कुछ टूल्स दोगे जिससे वो उन्हें ठीक कर सके? इस काम के लिए ये परफेक्ट है। ठीक है ट्रॉय, चलो चल के उस ट्रेन को ठीक करते हैं। ठीक है, काम शुरू करते हैं। पहले तुम्हें इंजन के अंदर देखना होगा। शायद ये खराबी उन टूटी हुई तारों की वजह से है। शुक्र है टेडी ने तुम्हें सोल्डरिंग आयरन दिया था उन्हें जोड़ने के लिए। ओहो, लगता है तुमने गलत तारें जोड़ दी। तुम्हें दोबारा करना होगा। अच्छा है टेडी ने तुम्हें वायर कटर्स दिए थे। ठीक है सार्जेंट स्ट्रीमलाइनर, आगे चलने की कोशिश करिए। ग्रेट, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई।
तुम्हारा शुक्रिया ट्रॉय, तुम एक ग्रेट मैकेनिक हो। और टेडी को भी शुक्रिया, फिर मिलेंगे। ट्रॉय द ट्रेन। अजीब बात है, ट्रॉय द ट्रेन पटरियों पर रुका हुआ है। ट्रॉय, तुम ठीक तो हो? क्या बात है? लगता है टीना और टेलर को टोनी लट्रेन के साथ खजाना ढूंढने में दिक्कत हो रही है। तुम्हें लगता है तुम टोनी से पहले खजाना ढूंढ सकते हो? शायद तुम्हें टेडी के पास जाके मदद लेनी चाहिए। वो तुम्हें सबसे बड़े खोजी में बदल देगा। हाय टेडी। उप्स, माफ करना। वो बस ट्रॉय को तुम्हारी मदद की जरूरत थी। उसे दूसरी ट्रेनों के लिए खजाना ढूंढ कर लाना है, इससे पहले कि टोनी लट्रेन को वो खजाना मिले। ये वही होगा। लगता है टेडी बिल्कुल जानता है कि तुम्हें किस में बदलना है। तुम बहुत ही जल्द खजाने को ढूंढ लोगे। तुम जानते हो तुम्हें क्या क्या चाहिए टेडी? ग्रेट, एक खजाने का नक्शा। एक फावड़ा, वो जरूर खुदाई के लिए होगा जहां पर एक्स बना हो। क्या सब सुरक्षित है ट्रॉय? ग्रेट, चलो देखते हैं आगे क्या है। एक हुक। किस तरह के खोजी को हुक चाहिए होता है? कैप्टन हुक को छोड़ के। वैसे वो जिस वजह से भी हो, लगता है तुम पूरी तरह तैयार हो खजाना ढूंढने जाने के लिए। तुम किस तरफ जाओगे ट्रॉय? इसके हिसाब से तुम्हें पहले गुजरना है जंगल से, उसके बाद चट्टानों वाले रास्ते से। ट्रॉय, संभल कर, टोनी लट्रेन तुम्हारे पीछे ही है। जल्दी कोई पटरी चुनो, इससे पहले कि टोनी तुम्हें देख ले। वहाँ कुछ रॉक्स हैं राइट साइड पर, जैसा कि नक्शे पर था। लगता है तुमने टोनी को पीछे छोड़ दिया। चलो नक्शे में देखते हैं आगे क्या करना है। लगता है तुम खजाने के पास ही हो। तुम्हें बस मैदान में एक सुरंग से निकलना है। ओ नहीं, रास्ता तो बंद है। बिल्कुल, तुम टेडी के दिए फावड़े का इस्तेमाल कर सकते हो, जो उसने खजाना खोदने के लिए दिया था। अब खजाना ज्यादा दूर नहीं। जरा रुको, वो कौन है? ये तो टोनी लट्रेन है।
टोनी तुम्हारे पीछे ही है ट्रॉय, तुम्हें उसका रास्ता रोकना होगा। बहुत अच्छा आइडिया ट्रॉय। वो वही पेड़ होगा जो नक्शे पर है, जिसका मतलब खजाना यहीं कहीं गड़ा है। तुमने कर लिया, तुमने खजाना ढूंढ लिया, लेकिन तुम्हें इसे जमीन से ऊपर निकालना होगा। बिल्कुल, वो हुक तो इसीलिए था। अच्छा होगा कि तुम इसे टीना और टेलर के पास ले जाओ। अगर तुम उल्टा जाओगे तो खजाना तुम्हारे पीछे होगा और तुम अपना कैरेज भी ले सकोगे जो तुम टनल पर छोड़ आए थे। हाय दोस्तों, ट्रॉय के पास सरप्राइज है तुम सबके लिए। उसने खजाना ढूंढ लिया, वो भी टोनी से पहले। क्या हम देखें अंदर क्या है? इतना बड़ा केक! लगता है ये सबके लिए काफी है। तुम्हारे लिए भी टोनी, और शायद ट्रॉय टेडी के लिए भी एक पीस ले जा सकता है, उसको थैंक्स कहने के लिए। ट्रॉय द ट्रेन। हाय टीना, क्या कर रही हो? तुम बिजली का खंबा ठीक कर रही हो? ग्रेट! वो क्या था? अरे नहीं, लगता है ये खंबा तो गिरने वाला है। वहां से हट जाओ टीना, जल्दी। बच गए। क्या बात है? अगर खंबा गिर गया तो पूरे ट्रेन टाउन की लाइट चली जाएगी। हमें जल्दी से मदद लानी होगी। हे टेडी, ट्रेन टीना को मदद चाहिए। वो एक बिजली का खंबा ठीक कर रही थी और लगता है कि वो खंबा गिर जाएगा। क्या तुम अभी नीचे आ सकते हो? हे ट्रॉय, तुम्हारा एक मिशन है। तुम्हें ट्रेन टीना की एक बिजली का खंबा ठीक करने में मदद करनी है, नहीं तो पूरे ट्रेन टाउन की लाइट चली जाएगी। क्या तुम तैयार हो एक जबरदस्त कारनामा करने के लिए? एक मैकेनिकल आर्म? अच्छा आइडिया है। ईंटें? ठीक है टेडी, अगर तुम्हें लगता है तो। स्क्रूज, ये काम आएंगे।
ग्रेट जॉब टेडी। चलो चल के टीना की मदद करते हैं। जल्दी ट्रॉय। लो वो आ गया। संभल के ट्रॉय, ज्यादा करीब मत जाना। हम पहले क्या करें? खंबे को सीधा खड़ा करें। अच्छा आइडिया है। बढ़िया। आगे क्या? लगता है कुछ ईंटें गायब हैं। कुछ काम का मिला ट्रॉय? मिला? ग्रेट। अब ठीक लग रहा है। ओहो, क्या टेडी ने तुम्हें और कुछ भी दिया था खंबा ठीक करने के लिए? स्क्रूज। बढ़िया। बहुत बढ़िया काम किया ट्रॉय। बाय टेडी, मदद के लिए शुक्रिया। फिर मिलेंगे। ट्रॉय द ट्रेन। हाय ट्रॉय। हाय जो। लगता है तुम लोग मजे कर रहे हो। तुमने वो सुना? तुम जाके देखना चाहते हो क्या हुआ है? ठीक है, चलो चले। यहाँ तो हर तरफ पानी है। आखिर यहाँ हुआ क्या? तुम्हें लगता है कोई पाइप फट गया? अरे नहीं, तुम वापस वेयर हाउस जाना चाहते हो? अगर टेडी कोई मदद कर सके। ठीक है ट्रॉय, ये अच्छा आइडिया है। तुम घर जाओ जो, संभल के जाना। टेडी, एक इमरजेंसी है, नीचे आओ। सिटी में बाढ़ आ गई है। क्या तुम मदद कर सकते हो? ग्रेट, चलो शुरू करें। ये किस लिए? डाइविंग का सामान, ताकि ट्रॉय पानी के नीचे जा सके। प्लम्बिंग का सामान, अच्छा आइडिया है।
अब ट्रॉय एक प्लम्बिंग ट्रेन है। बहुत खूब टेडी। चलो चल के पानी को रोकते हैं। पानी तो बढ़ता जा रहा है, हमें जल्दी करना चाहिए। सबसे पहले हम क्या करें? पानी के नीचे जाएं और खराब पाइप को ढूंढें। अच्छा आइडिया है, चलो डाइविंग के सामान का इस्तेमाल करें। अब तुम पानी के नीचे सांस ले सकोगे। तुम्हें पता है कौन सा पाइप फटा? चलो ढूंढते हैं, वो बुलबुले कैसे? क्या तुम्हें मिल गया? बहुत अच्छे। बहुत अच्छे ट्रॉय। सिर्फ एक प्रॉब्लम है, तुमने पाइप तो ठीक कर दिया, लेकिन शहर में तो अभी भी पानी भरा है। टेडी ने तुम्हें वाटर पंप दिया था। परफेक्ट। बहुत खूब ट्रॉय। क्या तुम तैयार हो वापस जाके फुटबॉल खेलने के लिए? ग्रेट। बाय ट्रॉय, मदद के लिए शुक्रिया। शुक्रिया टेडी, फिर मिलेंगे।